It's indeed a special day for me that today we are here in the inauguration ceremony of the new faculty of Allied Health Sciences. This year, although this is spring semester, and usually in spring semester we don't expect admissions, but I'm surprised to see that the students, they're here, and our programs, like for this year, in this semester we started DPT, MLT, Intensive Care Unit, BS Intensive Care Unit, and BS Dental Technology. So the credit goes to Gomal University, to the faculty of Gomal University, to the staff of the Gomal University, to the student of the Gomal University, and even alumni of Gomal University. It's indeed, when we talk about academics, we use a terminology that market-based. So these are the needs of the market, and these subjects are the needs of the time. When I came here, I noticed that in Dera Ismail Khan, there is dire need of market-based subjects, where the students, after graduation, they don't even need to go for a government job, but they can find their own, they can start their own businesses, like especially like in MLT and DPT, or dental technology and stuff like that. I want to share with you, like the building, you have seen it. This is a huge, huge building. This building was empty. And you people have seen that the building has been suffering from so many issues like termites. You people can see the colors at the paint. So like all these things, the building was there, but the building was in a very bad shape. Other universities I have seen, I have worked. The difference between other universities and Gomal University is this, that other universities, they are dreaming to have a building. They are dreaming to have a building where they can run classes. But Gomal University, we have buildings, we have classes, but we need to start new programs in those buildings and those classrooms and stuff like that. So like this, Allied Health Sciences and these departments, hopefully in the next fall, we will be also opening, inshallahul aziz, BS Saraiki. We will be starting BS Pashto and BS Urdu, inshallah. The resources of the university, we will utilize these resources for the people. For the people of Dera Ismail Khan, for the people of the province, and for the people of this country. Kyunki resources agar hai, aur hum unko istemal nahi karte, to ye sarasar ziyadti hai. I hope you people enjoy your studies, and I hope
that you people will be more focused on your studies than other activities. Inshallah. Because when you come to the university, there are three players. One is students, the other one is university, and the third player is the parents of the students. बात मेरी समझ आ रही है या नहीं आ रही है? So the parents and the students, majority, they are always looking for discipline. Because what they want their success. Your parents want your success. We are here to support you people, to train you, to educate you, and prepare you for the challenges of tomorrow. So, for this purpose, all we need is discipline. If we don't have discipline, then what happens? आप लोगों को पता है, एक बंदा जो है हॉस्टल में फिर चर्स पीता होगा, दूसरा सिगरेट पीता होगा, तीसरा म्यूजिक चलाता होगा, चौथा डांस करता होगा। कुछ लोग शायद इन चीजों को अफोर्ड कर सकते हैं, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द सोसाइटी दे कैन नॉट अफोर्ड दीज थिंग्स। द मेजॉरिटी ऑफ द सोसाइटी is not accepting these things. So if the society is not accepting these things, this is your responsibility to stop the person. Jagda nahi karna hai. Immediately inform the hostel warden, the provost, to me, ke bhai is tarah ki cheeze ho rahi hai, isko stop kare. क्योंकि जब आप खुद किसी चीज को रोकोगे तो फिर झगड़ा होगा। When you inform the university and the university is intolerant, once again I say, the university is intolerant to drugs, to cigarette, to undisciplined behavior of any student at any place, at any place. एक और बात मैं बता दूं, मसाइल सबके हैं, ऐसा नहीं है कि मसाइल नहीं है। इधर एक बंदा मेरे पास आया, मुझे कहता है कि ये मसला है, ये मसला है, ये मसला है। उस बंदे से मैंने क्वेश्चन किया कि आप कौन सी जगह के, उसने जगह बताया। मैंने कहा उधर बिजली होती है, वो कहते हैं नहीं होती। रोड कैसे, वो कहते हैं खराब है। अस्पताल, और मैंने कहा देखे कि दिस यूनिवर्सिटी इज पार्ट ऑफ दिस कंट्री, दिस यूनिवर्सिटी इज पार्ट ऑफ दिस कंट्री। ये कोई ऐसा नहीं है कि यूरोप या अमेरिका से हमने कोई एक चीज ला के इधर रखा हुआ है। इधर जो काम करता है वो भी सोसाइटी से आता है, जो पढ़ता है वो भी यूनिवर्सिटी ये सोसाइटी से आता है। तो मैंने कहा कि सोसाइटी का कोई ना कोई रिफ्लेक्शन इधर जरूर होगा, लेकिन व्हाट वी नीड टू डू कि हम कोशिश करें, हमें खुद कोशिश करना चाहिए कि यहां पर चीजें बेहतर हो, यहां पर चीजें बेहतर हो। फॉर एग्जांपल, कैंपस की सफाई, हम लगे हैं, पौधा लगा रहे, कुछ भी कर रहे, लेकिन इतना प्यारा लान होगा, उसके दरमियान में दो रैपर पड़े हो, सारा लान बुरा लगता है या नहीं लगता है? लगता है ना। अब इस रैपर के पीछे कौन जाएगा? नेचुरली मैं तो नहीं पहुंच सकता, ये उस बंदे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसने रैपर उधर उधर फेंका है।
ये इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर की वजह से ये सेंस हम में कम से कम डेवलप होना चाहिए गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में, सिर्फ अपना नहीं सोचना है, मैंने ये किया और बस बाकी सारे लोग उनका जो भी हो। हमें एक ऐसे माइंड के साथ रहना है और एक ऐसा माइंडसेट डेवलप करना है जो ऐसा हो जिस तरह डेवलप्ड नेशंस में लोगों का होता है। मेरा भाई से मेरी बात हो रही थी, मैं चाइना नहीं गया था, मेरे भाई का पोस्ट डॉक यूएस का था तो वो चाइना गया, तो वापसी पर मैंने उससे पूछा, कि लोग कहते हैं कि चाइना जो है वो सुपर पावर बन रहा है बहुत जल्दी। मेरा भाई जो है वो यूएस में रहा था, उसका जवाब ये था कि सुपर पावर बनना या डेवलप्ड वर्ल्ड बनना ये माइंडसेट का नाम है, और चाइनीज दे आर फार मोर बिहाइंड देन दैट माइंडसेट। और वो माइंडसेट बुनियादी तौर पर क्या है? प्रोग्रेसिव थिंकिंग, सबके खैर का सोचना, सबके खैर का। जब सबका खैर होगा, जब सबकी कामयाबी होगी, नेचुरली मेरे बच्चे भी ऑटोमेटिकली सबका हिस्सा है। लेकिन अगर मैं एक पुराने गांव में झोंपड़ियों के दरमियान एक बहुत बड़ा महल बनाऊं, फिर भी रास्ता मेरा झोंपड़ियों से होगा। रास्ता मेरा किधर से होगा? झोंपड़ियों से। तो क्यों ना बड़े महल की बजाय हम सबका सोचे, मेरा घर भी उनके साइज का हो, मेरे बच्चे उनके साथ खेले, और सब मिल के हम ऐसा माहौल बनाए कि जिसमें सारे लोग खुश हों, सारे लोग एक दूसरे को एक्सेप्ट करें, जहां पर जुबान की बुनियाद पर नफरत ना हो, कौमियत की बुनियाद पर नफरत ना हो। एक चीज को देखा जाता हूं और वो एक चीज क्या है? कॉम्पिटेंसी। हम इसको ना देखें कि फलान बंदा खूबसूरत है तो, या फलान बंदा लंबा है, या फलान बंदा ये है तो इसलिए इसको नहीं। हम एक चीज को देखें, और दैट वन थिंग इज सूटेबिलिटी। एनीवे, मेरे ख्याल में बातें मेरी कुछ ज्यादा होती जा रही है, तो आई एम होपिंग कि आप लोगों की जो फैकल्टी है, इंशाल्लाहुल अजीज ये फैकल्टी ग्रो करेगी इंशाल्लाह। और ये मुझे ऐसा लगता है जिस तरह बाकी फैकल्टीज है उसी की तरह की एक बहुत स्ट्रॉन्ग फैकल्टी बनेगी इंशाल्लाह। हमने शुरुआत की है, हमने आप लोगों की ज़रूरियात को देखा है, हमने ये देखा कि प्राइवेट सेक्टर इसमें जो है इदारे खोल के, तो प्राइवेट सेक्टर अपना किरदार अदा कर रहा है, लेकिन नेचुरली पब्लिक सेक्टर को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए था, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर के पास इतने रिसोर्सेज नहीं होते जितना पब्लिक सेक्टर के पास होते हैं। रिसोर्सेज हमारे पास है, बिल्डिंग्स हमारे पास है, स्पेस हमारे पास है, फैकल्टी हमारे पास है, माहौल हमारे पास है, तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि इस माहौल में इस फैकल्टी की वक्त की ज़रूरत थी, और इंशाल्लाहुल अजीज मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग इधर से पूरे खुलूस के साथ पढ़ेंगे,
सीखेंगे इंशाल्लाह। और इसके साथ साथ हम शायद और भी चीज़ों पर सोचेंगे, कुछ छोटे कोर्सेज का मतलब ये है। फॉर एग्जांपल मैं एक चीज़ का ज़िक्र कर लूँ, ये अल्ट्रासाउंड की फॉर एग्जांपल अगर उसका हम सर्टिफिकेट करें, हो सकता है ना। अब अगर अल्ट्रासाउंड का हम कर लें, बहुत सारे एजुकेटेड फीमेल स्टूडेंट्स अगर 6 महीने का भी हम कर लें, तो बहुत सारे लड़कियां जो है उनको ट्रेन किया जा सकता है और दे कैन हैव देयर ओन बिजनेसेस। तो दूसरा नेचुरली जो है यहाँ पर, चूँकि हमारी सोसाइटी में नेचुरली लोग जब इलाज के लिए लेके जाते हैं तो फीमेल को फीमेल के साथ ज़्यादा कंफर्टेबल होती है, बल्कि ये सिर्फ इधर की नहीं, सारी दुनिया में ऐसा है कि द फीमेल आर ऑलवेज कंफर्टेबल विद फीमेल। तो अगर उसको भी हम इस तरह की चीज़ों को भी इंशाल्लाहुल अज़ीज़ शुरू करें, तो उससे भी इस इलाके को फ़ायदा पहुँचेगा कि प्रॉबेबली वेरी सून वी विल आल्सो स्टार्ट नर्सिंग कॉलेज हियर इंशाल्लाह, ये भी इरादा है। विद दीज वर्ड्स आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।